पूरा हाथ में, पूरा हाथ कट रहा है। अब गर्दन थोड़ा पीछे करके देखिए, झुंझुन पीछे पीछे करके, पीछे करिए आराम से। यहाँ आराम से, खाली यहीं खा रहा है, नहीं ना होता। अच्छा, बॉडी धीरे मेरे को छोड़ रहा है। खड़ा रहिए। घुमाइए, हाँ इधर घुमाइए, हाँ इधर घुमाइए, आराम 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 इधर घुमाइए। अच्छा आगे पीछे थोड़ा सा करिए, हाँ पीछे करिए आराम से, नहीं मारा वहाँ पे। फिर इसको थोड़ा सा बहुत आराम से करिएगा, ठीक है ना।